चलो तुम्हें बताता हूँ ये पुराने टाइम के डायनासोर कैसी आवाजें निकालते थे। तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप भी एक आदमी हो, कोई डायनासोर नहीं। नंबर 1 पर आता है ड्रिप्टोसोरस। भाई ये कुछ इस तरह की आवाज निकालता था। नंबर 2 पर आता है वेलोसिरैप्टर। भाई ये कुछ ऐसी आवाजें निकालता था। नंबर 3 पर आता है क्वेट्ज़लकोटलेस। भाई ये उड़ने वाला डायनासोर कुछ ऐसी आवाज निकालता था। वैसे आप कहाँ रहते हो, कमेंट कर दो।